अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, जहां अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने बंदों के लिए खैर राज़िकीन है, वहीं चरिंद परिंद हत्ता कि हर किस्म की मखलूक को अपने रिज़्क़ के खैर से पालने का भी मालिक है। और इसके लिए अल्लाह ताला ने रिज़्क़ की तलाश में जाती चूंटियों के लिए बड़े बड़े लश्करों का रुख मोड़ देता है, तो कभी छोटी सी चिड़िया को खून ख़वार जिंदा जानवरों से खुराक हासिल करने का हुक्म देता है। जी हाँ, तहकीकात से पता चला है कि जहाँ अमेज़न के जंगलात में मौजूद तितलियाँ अपनी खुराक में मौजूद सोडियम लेने के लिए कछुए के आंसू पी कर ग़िज़ा मुकम्मल करती हैं, वहीं पत्थर के अंदर मौजूद कीड़े भी बआसानी अपना रिज़्क़ हासिल कर लेते हैं। बिल्कुल इसी तरह मगरमच्छ के दांतों से गोश्त निकाल कर अपना रिज़्क़ हासिल करने वाली चिड़िया भी अपना वजूद रखती है, जो अपनी खुराक के साथ साथ मगरमच्छ के दांत साफ करने का काम भी करती है। वीवर्स, देखिए इस कायनात का निज़ाम कितना हैरान कुन है। इमाम अब्दुल्ला बिन ज़िक्रिया बिन मोहम्मद ने अपनी किताब अजाइबुल मखलूक़ात में 800 साल पहले ही बताया था कि इस कायनात में ऐसा परिंदा भी अपना वजूद रखता है जो मगरमच्छ के दांतों से अपना रिज़्क़ खाता है। लिहाजा इस बात से पता चलता है कि मार्फत साइंसी तहकीकात में मगरिब से 800 साल आगे है, और ये इस बात का भी सबूत है कि इस्लाम मजहब और साइंस दोनों का ही नूर अता करता है। इसलिए ये कहना गलत ना होगा कि इस्लाम दुनिया का तरक्की याफ्ता दीन है। वीवर्स, कहा जाता है कि मगरमच्छ का जबड़ा बाकी तमाम जानवरों से ज्यादा ताकतवर है। मिसाल के तौर पर ऑस्ट्रेलिया के खारे पानी में रहने वाला मगरमच्छ शेर से 3 गुना ज्यादा जोर से काट सकता है, लेकिन इसके साथ साथ मगरमच्छ का जबड़ा बहुत हसास भी होता है। लिहाजा इस हसासियत के बाइस इसके जबड़ों की सफाई भी बेहद जरूरी है। तो देखिए नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इसका क्या ही जबरदस्त इंतजाम फरमाया है। सर्दी के मौसम में तो मगरमच्छ बड़े ही शौक से अपना मुंह खोल कर धूप सेकता है। इसकी ऊपर वाली खाल इतनी सख्त होती है कि इस पर आबी कीड़े असर नहीं करते, और पानी के अंदर इसका मुंह खुला रह जाए तो उसमें जोंक चिपक जाती है और खून चूसती रहती है। इस तरह मगरमच्छ के बड़े बड़े दांतों में अक्सर गोश्त के टुकड़े भी फंस जाते हैं। चूंकि मगरमच्छ की जुबान नहीं होती, इसलिए गोश्त के टुकड़े और चिपकी हुई जोंक को हटाया नहीं जा सकता। जब वो खुश्की पर आकर मुंह खोलकर लेटता है तो थोड़ी देर में कोई ना कोई परिंदा खुले मुंह में दाखिल होता है और गोश्त के टुकड़े चुनकर चुबा कर खा जाता है, और मगरमच्छ भी मुंह खोले आराम से लेटा रहता है। वीवर, निज़ाम कुदरत को देखिए, ताकतवर होने के बावजूद मगरमच्छ इन परिंदों को नहीं खाता, बल्कि सफाई करने के बाद बगैर किसी मुज़ाहमत के इनको वापस आने का मौका भी देता है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।